चलिए बोकारो से बड़ी खबर आ रही है, जहां सड़क हादसे में 3 बाइक सवार की मौत हो गई है। बस की चपेट में आने से तीनों युवकों की मौत हो गई। पिंडरा जोरा थाना इलाके में यह हादसा हुआ है। चार से पिंडरा जोरा जा रहे थे बाइक सवार युवक, तभी ये बस की चपेट में आ गए और तीनों युवकों ने दम तोड़ दिया। आरजेडी में उत्तराधिकारी के लिए दो भाइयों में होड़ सी मची है। लालू प्रसाद का असली उत्तराधिकारी कौन होगा, इसे साबित करने में दोनों भाई जुटे हैं। दोनों भाई अपने पिता की कॉपी कर रहे हैं। एक तरफ तेज प्रताप लालू स्टाइल में जनता दरबार लगा रहे हैं, तो तेजस्वी लालू स्टाइल में सड़क के किनारे गोलगप्पा खा रहे हैं। मुख्यमंत्री रहते हुए लालू प्रसाद भी इसी अंदाज में कहीं गोलगप्पे खाते थे, कहीं पान खाते थे। और एक तस्वीर सामने आई, इसमें तेजस्वी अपने पिता के स्टाइल में गोलगप्पे खाते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इस दौरान तेजस्वी के साथ राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी भी मौजूद रहे। दरअसल ये तस्वीर उस दिन की है जब तेजस्वी खेमका परिवार से मिलकर लौट रहे थे। अचानक वे राघवंगला चौराहे पर रुके और गोलगप्पे का आनंद लिया। तेज प्रताप एक तरफ दरबार लगा रहे हैं और दूसरी तरफ तेजस्वी को आप देख सकते हैं गोलगप्पे खाते हुए। जन समस्याओं को सुनते हुए तेज प्रताप और दूसरी तरफ गोलगप्पे का आनंद उठाते हुए तेजस्वी। लालू के लाल, दो तस्वीरों में लालू का यही अंदाज हुआ करता था किसी ज़माने में। आज उसी अंदाज को एक बार फिर लालू के बेटे उसी रंग में नजर आए। और चलिए, कांग्रेस ने पिछले दिनों कई पोस्टर जारी कर बीजेपी पर हमले किए हैं। कांग्रेस का पोस्टर वार आज भी जारी है। कांग्रेस ने एक बार फिर नया पोस्टर राजधानी में लगाया है। पोस्टर में इस बार हनुमान को केंद्र में रखकर बीजेपी पर हमला किया गया है। और रांची से बड़ी खबर आ रही है, जहां व्यवसायी से 4.5 लाख की लूट कर ली गई है। पंजाब में कपड़ा व्यवसायी से लूटी गई है रुपए और कलेक्शन कर व्यापारी लौट रहे थे। और पंजाब में कपड़ा व्यवसायी से लूटपाट की इस वक्त की सबसे बड़ी खबर।